तो मैं कई सालों से बर्ड्स को फ़ीड कर रहा हूँ, उनको दाने डालता हूँ और अब काफ़ी सारी बर्ड्स मेरी छत से अट्रैक्ट भी हो गई हैं। लेकिन जब से मेरे घर में सोलर लगा हुआ है, कबूतरों ने बीट कर के पूरी छत का नाश मार दिया। और फिर मैंने ये छोटे वाले फीडर्स लगाए, लेकिन इससे भी कुछ खास बर्ड अट्रैक्ट नहीं हुई और कबूतरों का जो आतंक था वो भी बंद नहीं हुआ। तो मैंने फिर से इनको दाने डालने का सोचा और आज से मैं फिर से दाने डालने वाला हूँ। तो मैंने सबसे पहले इनको दाने डाले और अब मैं भरूँगा इसमें पानी। चूँकि बर्ड्स जब हमारे घर पे आती हैं तो बड़ा प्यारा लगता है मुझे। मेरे गार्डन में जब बर्ड्स आती हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और फिर जब बर्ड्स को हम फीड कराते हैं तो वो हमें दुआएं देती हैं और हम ज़रिया बनते हैं कुछ नेक काम करने का।